सब्सक्राइब कीजिए ऋचा किचन पॉइंट चैनल को और बेल आइकन को दबाइए मेरी रेसिपी की सभी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। ऋचा किचन पॉइंट में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, सर्दियां चल रही हैं और सर्दी में सर्दी, खांसी, जुकाम, सर दर्द ये होना आम बात है। तो इसी को मैंने ध्यान में रखते हुए ये मसाला चाय बनाई है। इसीलिए आप वीडियो को एंड तक देखना। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो यहाँ मैंने एक पैन लिया है और उसमें मैं डाल रही हूँ 1 गिलास पानी। पानी मैंने बिल्कुल भर कर लिया है इस गिलास को। तो मैं 2 कप चाय बना रही हूँ ये। और यहाँ मैं डाल रही हूँ 2 काली मिर्च जिसको मैंने पीस लिया है। ये देखिए, आपको पाउडर लेना है तो पाउडर भी ले सकते हैं, वरना आप इसकी जगह साबित जो काली मिर्च होती है वो डाल सकते हैं। और यहाँ मैं डाल रही हूँ 2 लौंग जिसको पीस लिया है, वो भी मैं डाल दूंगी इसमें। और 1 चुटकी मैं यहाँ ले रही हूँ सौंठ। ये अदरक को सुखाकर जो सौंठ बनाई जाती है उसका पाउडर है। आप चाहें तो इसकी जगह अदरक भी ले सकते हैं। और यहाँ मैं डाल रही हूँ 1 चुटकी सेंधा नमक। ये व्रत में खाया जाने वाला नमक है, तो 1 चुटकी ये डालना बहुत जरूरी है। इससे जो सीने में जमा कफ होता है वो तुरंत बाहर निकल जाता है। और यहाँ मैं डाल रही हूँ 5-6 पत्तियां केसर की। और मैंने 1 हरी इलायची को कूट लिया है, वो भी मैं इसमें डाल दूंगी। और डालने के बाद मैं इसको चलाऊंगी और कुछ देर तक हम इसे उबालेंगे। ये जो मैंने मसाले मिलाए हैं इसमें जो डाले हैं, इनका अच्छे से फ्लेवर आ जाएगा और इनको अच्छे से उबालना है। क्योंकि हम चाय ज्यादा नहीं उबालेंगे, इसलिए हम पहले इन सभी मसालों को अच्छे से उबाल लेंगे, ताकि जो इनका फ्लेवर है और जो इनकी क्वालिटी होती है वो सब इस पानी में अच्छे से मिल जाए। और उसके बाद मैं डालूंगी 1 चम्मच यहाँ पर चाय की पत्ती। और उसके बाद 2 चम्मच मैं इसमें चीनी डालूंगी। मीठा आप अपने मन से भी डाल सकते हैं। और हाँ, अगर आप चाहें तो चीनी की जगह गुड़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी बहुत ज्यादा फायदा देता है। थोड़ा सा हम चला लेंगे ताकि चीनी अच्छे से घुल जाए इसमें। ये चाय पीने में टेस्टी तो होती है, साथ में जो सर दर्द है, जुकाम है, खांसी है और कफ है, इससे भी बहुत जल्दी राहत देती है। आप एक बार इसे गरम गरम पिएंगे तुरंत आपको फायदा लगेगा। तो ये देखिए, यहाँ मैंने 1 गिलास दूध लिया है। ये 1 गिलास मैंने थोड़ा सा खाली लिया है, आपको दिख ही रहा होगा। और वो इसमें डालकर हम उबालेंगे। यहाँ मैंने उबला हुआ दूध लिया था, तो मैं इसमें 2 उबाल लूंगी। अगर आप कच्चा दूध ले रहे हैं तो इसमें 3-4 उबाल अच्छे से ले लें। ये देखिए, उबाल ऊपर तक आएगा और फिर नीचे आप गैस को तुरंत स्लो कर दें ताकि चाय बाहर ना निकले। और इसी तरीके से आपको लगातार 2 उबाल लेने हैं अच्छे से। इसको ज्यादा नहीं उबालना होता है। तो यहाँ पर चाय बिल्कुल रेडी हो गई है। अब मैं इसको ग्लास में छान लूंगी। तो आपको मेरी ये मसाला चाय कैसी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताना। और मेरी वीडियो को लाइक करना, ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करना। ये चाय सर्दियों में बहुत ज्यादा फायदा करती है और बहुत ज्यादा टेस्टी लगती है। तो सर्दियों में इस चाय का आनंद लें।